अगर जहमत ना हो तो करीब आ जाएं। ये दूर दूर जो बिखरे हुए बैठे हैं ये मुनासिब नहीं लगता। हाँ, जिसका उजर हो, सहारा लेना हो दीवार के साथ या पिलर के साथ, तो वो बैठे, मजबूरी है उसकी। अगर ऐसी सूरत नहीं है तो फिर करीब आ जाएं। نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون صدق اللہ العظیم۔ سب سے پہلے تو حافظ صاحب جنہوں نے قرآن پاک تراوی میں ختم کیا ہے اس کو اور اس کے پیچھے پڑھنے والوں کو اور ان کے والد عائزہ اقربا کو مبارکباد ہو۔ اللہ رب العزت قبول بھی فرمائے اور آئندہ اسی طرح پڑھنے کی اور یاد رکھنے کی توفیق بھی عطا فرمائے اور اپنی زندگی میں لانے کی اور پوری دنیا میں پھیلانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن پاک، باہر یہ جگہ تو مرکزی ہے، آپ حضرات آئے دن بیانات سنتے رہتے ہیں، قرآن پاک کا خلاصہ بھی سنتے رہتے ہیں ہر روز کا، اور ویسے بھی چونکہ مدرسہ ہے اور مدرسہ ایک مرکزی جگہ ہوتی ہے، آئے دن اس طرح کے بیانات ہوتے ہی ہیں۔ میں کوئی آپ حضرات کو نئی چیز نہیں بتاؤں گا، وہی پرانی چیزوں میں سے کچھ نہ کچھ سامنے آ جائے گا۔ اللہ رب العزت نے اس امت کو ایک نسبت کی وجہ سے فضیلت عطا کی ہے۔ امتیں پہلے بھی ہوئی ہیں اور خصوصیات کے اعتبار سے اس امت سے زیادہ رکھتی تھی۔ عمر ان کی لمبی تھی، عبادت بھی زیادہ کرتے تھے، قد بھی بڑے تھے، طاقتور بھی تھے، اور ان کے اپنے جملے یہ بھی قرآن پاک میں ذکر کیے ہیں، من اشد منا قوة، ہم سے بڑا طاقتور کون ہو سکتا ہے، یہ ان کا اپنا جملہ اللہ پاک خود ذکر کر رہے ہیں۔ لیکن ان کو وہ نسبت حاصل نہیں ہوئی جو نسبت اس امت کو حاصل ہوئی ہے، اس نسبت کی وجہ سے اللہ نے اس کو بہترین امت قرار دیا ہے۔ پہلی امتیں عمر لمبی ہونے، طاقتور ہونے، قداور ہونے، عبادت گزار ہونے کی وجہ سے فضیلت والی نہیں بن سکی۔ یہ امت عمر میں کم اور طاقت میں بھی کم، قد میں بھی کم، لیکن فضیلت والی بن گئی ہے، اور فضیلت اسی نسبت سے ملی ہے۔ اب اس سے اندازہ لگائیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے راہب کا ذکر کیا کہ بنی اسرائیل میں راہب ہوتے تھے، وہ اللہ کی عبادت اتنی کرتے تھے، دن رات اسی میں لگتے۔ صحابہ کے سامنے جب اس عبادت کا ذکر کیا گیا تو صحابہ کے دل میں یہ شوق پیدا ہوا، کاش ہماری عمر بھی اتنی لمبی ہوتی کہ ہم بھی اتنی عبادت کرتے۔ اس شوق اور طلب کی وجہ سے اللہ نے اس نسبت کی لاج رکھتے ہوئے لیلۃ القدر دے دی کہ میرے نبی کی امت کو جو میں نسبت عطا کر چکا ہوں وہ اس پریشانی میں کیوں ہوں، میں یوں نہیں کرتا کہ ان کی عمر بڑھا دوں، وہ ساری عمر یہ عبادت کرتے رہیں تب اس درجے کو، اس مقام کو پہنچیں، نہیں بلکہ وقت وہی محدود دیتا ہوں، اس کے اجر میں اضافہ کر دیتا ہوں تاکہ وہ لمبی عمر والی عبادت کا اجر پا سکے۔ تو وہ نسبت کی وجہ سے اجر ملا ہے، اور وہ اجر کون سی رات میں ملا ہے؟ لیلۃ القدر میں۔ اور کیا پتا کہ آج کی رات لیلۃ القدر کی ہو، چونکہ پتہ تو کسی کو نہیں ہے،
इस निस्बत की वजह से ये मिला है, इसके अलावा और कोई फजीलत हम में नहीं है। और निस्बत हमें जो मिली है कई एतबार से है, कई एतबार से है, कई वजूह से है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अकदस की निस्बत हमें हासिल है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अकदस की निस्बत हमें हासिल है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है हम, और हुजूर की उम्मत के लिए अल्लाह ने फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन, कुंतुम खैरा उम्मतिन, तुम बेहतरीन उम्मत हो। तो ये निस्बत की वजह से अल्लाह ने बेहतर फरमाया है, पहली उम्मतों के किसी को भी बेहतर नहीं फरमाया, बल्कि इस निस्बत की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूं भी फरमा दिया है, मन अहसन कौलम मिम्मन दा इलल्लाह, मेरे नबी की उम्मत का फर्द जब मेरा जुमला बोलेगा, मेरी तारीफ करेगा, मेरा नाम लेगा, मेरे पैगाम को पहुंचाएगा, तो उसकी तरफ मैं खुद कान लगा के सुनूंगा, तवज्जो करूंगा। किसी और उम्मत के लिए ये नहीं है, इस उम्मत के लिए है कि जब नमाज के लिए खड़ा होता है तो ये कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह बरहे रास्त जवाब देते हैं हमदनी अब्दी, किसी और उम्मत के लिए नहीं है। ये कहते हैं अर्रहमान रहीम तो अल्लाह भी फरमाते हैं मज्जदनी अब्दी, कहते मालिक यौमिद्दीन, कहते मल्लकनी अब्दी। अब यहां तक तो अल्लाह जवाब सुना रहे हैं फरिश्तों को, आगे जब जुमला कहता है तो अल्लाह फरिश्तों से कहते हैं मैं ये बात तुम्हें बताता भी नहीं हूं, ये वो निस्बत वाली बात है कि जो इससे पहले किसी को हासिल नहीं हुई। ये कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह फरमाते हैं हाजा बैनी व बैना अब्दी वाली अब्दी मासाल, ये मेरे और इसके राज की बात है, मैं इसका जो भी मांगेगा दूंगा, ये जो भी मांगेगा दूंगा। अब मांगने में ये है बड़ा समझदार, समझदारी इसकी कैसे है कि अल्लाह खुद रहनुमाई करके कहते ये मांग, अगर इसको यूं कहा जाता तो अपने हिसाब से मांग, तो हम तो यूं मांगते अल्लाह नमाज से जान छुड़ा दे, तरावीह से तो बिल्कुल ही जान छुड़ा दे, थक जाते हैं, घंटों बैठना हमारे लिए गप्पे लगाना थकाता नहीं है, लेकिन नमाज तरावी में कारी साहब ने 5 मिनट ज्यादा लगा दिए, कारी साहब आज आपने थका दिया, ऐसे है ये? गलत कह रहा हूं। रोजा रखना हमारी मजबूरी बन गया है, कुतिब अलैकुम सियाम अल्लाह ने फर्ज किया है, लेकिन का हम अगर हमारा बस चलता मांग सकते तो अल्लाह, पहले हम कमजोर लोग हैं, पहले लोग ताकतवर थे, उनसे रोजा रखवा लेते, बस तुम्हें रोजे ही रखवाना था ना, गर्मी के मौसम है, 14 घंटे का दिन होता है, बहुत मुश्किल होती है, कोई और सूरत है कोई ले दे के करने की, तो हम तो ये मांगते, ऐसे है? लेकिन अल्लाह ने हमें मांगने का भी सिखा दिया, क्योंकि मैंने तुम्हें ऐसी निस्बत से नवाजा है, हर एक जगह पे तुम्हारी दस्तगिरी करते हुए तुम्हारी जुबान से ऐसा जुमला नहीं निकलने देता जो मुझे नाराज करने वाला हो, मैं तुम्हारी जुबान से वो जुमला निकलवाना चाहता हूं जो मुझे करीब करने वाला हो, मेरी रजा का सबब बने। तो इंसान कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह मैंने सब हथियार डाल दिए, मेरी अकल, मेरी समझ, मेरा माल, मेरी कुव्वत, मेरा हुस्न, मेरे नाज़ो नखरे सब हेज है, कुछ नहीं है, मैं तेरा बंदा हूं, और फिर ऐसा तेरा बंदा हूं मैं किसी और से कुछ नहीं कहूंगा, अल्लाह तुझसे कहूंगा, मैं तुझसे मांगूंगा। फिर अल्लाह फरमाते अच्छा जब इतना तू आगे बढ़ चुका है तो फिर मांग क्या मांगता है, तो फिर क्या मांगता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। कहते जब मांग रहे फरमाते हैं बैतुल्लाह के ऊपर जब आदमी जाता है पहली निगाह पड़ती है तो उस वक्त जो दुआ करे वो कबूल होती है, पता है आपको, बैतुल्लाह जब जाता है तो वहां पहली नजर पे जो दुआ मांगेगा अल्लाह उसकी दुआ कबूल फरमाएंगे। तो क्या फरमाते हैं, क्या दुआ मांगे, हमसे हमें अगर इख्तियार दिया जाए तो हम तो यूं कहेंगे अल्लाह घर नहीं है एक बड़ा बंगला दे दे, गाड़ी नहीं है बड़ी अच्छी गाड़ी दे दे, कारोबार नहीं है कारोबार में हमें खपा दे ताकि दिन रात उसी में मगन रहें, यही यही कहते। लेकिन कहने वालों ने कहा क्या कि वहां जाकर मांगना है तो एक दुआ मांग लो, अल्लाह मुझे मुस्तजाबुद दावत बना दे, मुझे क्या बना दे, मुस्तजाबुद दावत बना दे, क्या मतलब, मैं जो दुआ मांगू अल्लाह तेरी दरबार में कबूल हो, और वो दुआ की कबूलियत कैसी मांगूंगा, अल्लाह मैं वही मांगूंगा मेरे जहन में तू वही डालेगा जो तुझे राजी करने वाली होगी,
तुझे नाराज करने वाली नहीं होगी। दुआ तो मुख्तसर है, दुआ तो मुख्तसर है। जैसे बुढ़िया ने कहा मौली साहब मेरे लिए दुआ करो, एक दुआ छोटी सी है। उसने कहा क्या दुआ चाहती है? कहते मैं अपनी आंखों से अपने पोतों को सोने के प्याले में दूध पीता हुआ देखूं, छोटी सी दुआ है। उसने कहा बड़ी लंबी दुआ करा दी आपने, ये कैसे? असल में खुद थी नाबीना, तो मुझे अल्लाह आंखें भी दे दे, मेरा बच्चा है उसकी शादी नहीं हुई, उसको शादी भी हो जाए उसकी, और शादी के बाद औलाद भी उसको नरीना मिले, और हैं भी हम गरीब, माल इतना मिले कि हम सोने के थालों और प्यालों में वो भी दूध पिए, पानी भी नहीं। दुआ तो मुख्तसर है, इसी तरह बैतुल्ला पे निगाह डालते ही दुआ तो मुख्तसर मांग रहा है, अल्लाह मुझे मुस्तजाबुद दावात बना दे। तो मुस्तजाबुद दावात कब बनेगा? जब अल्लाह की मंशा के मुताबिक मांगेगा। तो अल्लाह जहन में भी ऐसी बातें डालेगा कि जिससे वो मुस्तजाबुद दावात खुद बन जाएगा। तो इंसान मांगता क्या है? एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पे चला दे। और सीधा रास्ता मैं आम लोगों का नहीं, ये बड़े बंगले वाला, बड़े माल वाला, बड़े मुल्क वाला, बड़े सल्तनत वाला है, ये अकलमंद है। फरमाए नहीं नहीं, बल्कि अकलमंद वो लोग हैं कि जिनको तूने अकलमंद कहा है, जिनको तूने अकलमंद कहा है। वो कौन से लोग हैं? फरमाए नबीयीन, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। और इस पर बस नहीं किया, वह हसुना उलाइका रफीका, इनका दोस्त भी अच्छा है, इनका दोस्त भी अच्छा है। तो ये दुआ मांग रहे और अल्लाह बराह रास सुन रहा है। ये क्यों सुन रहा है, क्यों जवाब दे रहा है? कहते इसको निस्बत हासिल है। किसकी निस्बत हाल है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और वो निस्बत ऐसी है कि मैंने सारी कायनात में से उसको अच्छा बनाया है, सारी कायनात में बेहतरीन, सारी कायनात में, सिर्फ इंसानों में नहीं, फरिश्तों में भी, जिन्नात में भी, जितनी भी मखलूक है उस सब में से इंसान को अफजल बनाया, फिर अफजल इंसानों में से भी अंबिया को बनाया, अंबिया से भी उनका इमाम इमामुल अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह को बनाया। तो बेहतरीन हुआ सबसे नहीं हुआ, तो उससे हमें निस्बत अल्लाह ने अता की है। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत अता की है, तो हुजूर से निस्बत की वजह से अल्लाह ने हुजूर को भी सारी वो चीजें अता की हैं कि जो बहुत उम्दा हैं, जो बहुत अल्लाह ने किताब दी है कुरान मजीद, जिसके मुताल्लिक खुद फरमाया है कि हम इसकी हिफाजत करेंगे। तो ये कुरान एक किताब ऐसी है कि जो अल्लाह का कलाम होने का शर्फ रखती है, वरना इसके अलावा बाकी किताबें अल्लाह के कलाम होने का शर्फ हासिल नहीं रखती। सिर्फ एक किताब की खसूसियत है कि जिसको अल्लाह ने आसमान और जमीन के पैदा करने से पहले पढ़ा, और ये वही किताब है कि जिसको अल्लाह ने जन्नत में पहुंचने के बाद जन्नतियों को खुद सुनवाएंगे, और जिस कलाम के पढ़ने के बाद, जिस कलाम के पढ़ने के बाद फरिश्तों की जुबान से ये जुमला निकला, तू वाले हाजन नबी व तू वाले हाजन उम्मा, इस उम्मत को भी मुबारक हो, इस नबी को भी मुबारक हो। तो ये किताब अल्लाह ने ये दी है, बहुत उम्दा दी है, बहुत उम्दा दी है। रमजान भी इसी तरह अल्लाह ने उम्दा दिया है, बाकी उम्मतों को रोजा मिला है लेकिन रमजान का नहीं मिला, रमजान का नहीं मिला, इस उम्मत को रमजान का रोजा मिला है। क्यों मिला है? फरमाया कि इसको बहुत फजीलतें हासिल हैं, रमजान को बहुत फजीलतें हासिल हैं। आसमानी सारी किताबें रमजान में उतरी है, आसमानी जितनी भी किताबें हैं वो कब उतरी हैं? रमजान में। तो ये उतरना फजीलत की चीज है, तो इस उम्मत को दी है अल्लाह ने। अल्लाह ने फरमाया कि जब मैंने तुम्हें अपने नबी से निस्बत दी है तो हर एक चीज उम्दा दी है, हर एक चीज उम्दा दी है। बस इस उम्दगी में ये बात भी आपको बता दूं, मैं तुमसे मेहनत नहीं कराना चाहता, मैं तुम्हें सिर्फ ज्यादा अजर देना चाहता हूँ, मेहनत नहीं कराना चाहता, सिर्फ ज्यादा आजर देना चाहता हूँ। अल्लाह कैसे? फरमाया कुरान तुम्हें किताब दी है महफूज, आई भी लोही महफूज से है, इसकी हिफाजत भी करनी है, लेकिन तुम्हारे कंधों में डाल दूं तो शायद के किसी वजह से तुम कमजोरी कर बैठो, तुम्हारे अंदर कमजोरी आए, तुम ढीले हो जाओ, लेकिन मैं उसकी जिम्मेदारी खुद लेता हूँ कि मैं खुद महफूज करूंगा। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हम खुद हिफाजत करेंगे, तुम्हारे कंधे भी नहीं डालते, सिर्फ तुम्हें सामने रखते हैं कि तुम थोड़ा सा हाथ पांव हिलाओ तो सही, तुम हाथ पांव हिलाओ तो सही। उस हिलाने के बाद फिर हर एक की जुबान से ये जुमला भी निकलेगा, यार कारी साहब को याद बड़ा अच्छा है, कारी साहब पढ़ते बड़ा अच्छा है,
कारी साहब पढ़ते हैं तो दिल करता है सुनते रहें, अरे भाई कैसे क्या हुआ। अरे जब पढ़ना शुरू करते हैं दिमाग उसका गायब भी हो जुबान जारी होती है, जुबान जारी होती है और ऐसी जारी होती है कहीं भी कुछ थोड़ी सी गलती भी आए फौरन जुबान रुक जाती है, रुकती है। कैसे रुकती है? ऐसे रुकती है कि फिर खुद जहन को हाजिर करके पीछे से लेके फिर निकालता है। अगर नहीं निकल सके तो पीछे वाला उसको बता दे भाई यहां से आगे यूं है। ऐसे इंसान अपने बस से ही कर सकता है, यह है अल्लाह की हिफाजत। ये क्या है? अल्लाह अपनी कलाम को गलत होने नहीं देता किसी की जुबान से गलत। अब देखिए ना, पढ़ रहा है बेचारा, तेजी से पढ़ा जा रहा है, तेजी से भी जा रहा है और जैसे कोई गलती एराब की गलती आए, हरफ की गलती आए, फौरन जुबान रुकती है, वापस आता है, आकर उसको निकालते है। क्यों? फरमाया कि ये निस्बत की वजह से जो कलाम इतनी उम्दा दी है, इस कलाम की हिफाजत में खुद कर रहा हूं। मिटाने वाले, तब्दीली करने वाले, इसमें तारीफ करने वाले, कोशिश करने वाले, अपनी कोशिश करके देख ले, अल्लाह उनको जलील और रुसवा करेगा लेकिन कुरान महफूज रहेगा। कुरान क्या होगा? महफूज रहेगा। 1400 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है, पूरी रोए जमीन भी कहीं भी चले जाएं, किसी से पूछो कुरान मजीद कहाँ है, मुझे चाहिए, आपको एक तरह का ला के देगा, किसी में तब्दीली नहीं होगी। इत्मीनान से, तसल्ली से आप उसको पढ़ना शुरू कर दोगे या उसमें तब्दीली होगी? नहीं होगी। क्यों? अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह ने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। तो दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें एक निस्बत अता की है, उस निस्बत की वजह से हमारे चार चांद लग गए हैं। कितनी बड़ी बात है, ये निस्बत है कि जिसकी वजह से जन्नत का दरवाजा ये उम्मत खुलेगी। सबसे पहले जन्नत में कौन जाएगा भाई? उम्मत मुहम्मदिया जाएगी या नूह अलैहि सलाम की उम्मत जाएगी? कौन जाएगा? उम्मत मोहम्मदिया जाएगी। तो जन्नत का दरवाजा तो हजरत सिद्दीक अकबर खोल रहे हैं, ये उम्मत मोहम्मदिया खोल रही है, और सबसे बाद में आने वाली और सबसे पहले जन्नत में जाने वाली अल्लाह रब्बुल इज्जत इस निस्बत की वजह से मैदान हशर की सख्ती से इनको जल्दी निकालना चाहते हैं। मैदान हशर की सख्ती में ना रहो, और फिर मैदान हशर की सख्ती के ठंडा करने के लिए अल्लाह ने हौज़े कौसर का इंतजाम किया। ये उम्मत मोहम्मद के लिए, किस लिए? किसके लिए है भाई? उम्मत मोहम्मद के लिए है कि निस्बत की वजह से अल्लाह ने, भाई तुम्हें परेशानी ना हो, गर्मी में क्यों तुम पसीना पसीना हो रहे हो, चलो हौज़े कौसर थोड़ा सा पीड़ो, एक घूंट मिल जाए तो मैदान हशर की गर्मी असर नहीं करेगी। ये किस वजह से मिल रहा है भाई? इस निस्बत की वजह से, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और अगर आमाल में कमी कोताही हो गई, तराजू आगे पीछे लड़खड़ाने लगे, तो हुजूर अकरम शफात के लिए खड़े हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफात के लिए खड़े हैं कि मेरा उम्मती है, और फिर इस पर बस नहीं किया, फिर आगे साथ में इस निस्बत की वजह से हर एक इंसान को एजाज देने के लिए, एजाज के लिए कहा तू भी सिफारिश कर ले। किसी से कहा 10 आदमी को ले जा, किसी से कहा तू 100 को ले जा, दर्जा बदर्जा। ये क्या है? अल्लाह इस उम्मत को ज्यादा से ज्यादा जन्नत में भेजने के बहाने बना रहा है। और ये क्यों मिला है? इस निस्बत की वजह से। तो दोस्तों, बात लंबी नहीं करना चाहता मैं, हम इस निस्बत की लाज रख लें। इस निस्बत की बाज दफा कहते हैं, अरे तेरे मुंह से ये जुमला, तो किस बाप का बेटा है? तेरे मुंह से ये जुमला कौन से खानदान से ताल्लुक रखता है? करते कहते हैं तेरे मुंह से ये जुमला अच्छा नहीं लगता, तू गाली दे रहा? नहीं नहीं नहीं, तेरे बाप को पता चल जाए तो तेरा चमड़ा उतार देगा। तेरे मुंह से गाली, अरे यहां कैसे खड़ा हुआ तुझे पता नहीं? तेरा किस खानदान से ताल्लुक है? तेरे खानदान वाले कहते हैं, इस निस्बत की वजह से उसको एहसास दिलाते हैं। तो हमारी निस्बत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, हम उस निस्बत की लाज रखते हुए दीन पर ऐसे चलने वाले बने कि कल कयामत के दिन जब हुजूर के सामने जाएं तो हुजूर को जन्नत में जाने में ताखीर का सबब न बने। और वो ताखिर का सबब कब बनेंगे? जब हम बदामालियों में पड़ेंगे, वहां हिसाब किताब में देर होगी, हुजूर शफात करेंगे या दूसरे शफात करने वालों, अब इतनी देर जो लगेगी, मेरा नबी फरमाते हैं जब तक मैं अपनी सारी उम्मत को जन्नत में नहीं भिजवा दूंगा उस वक्त तक जन्नत में जाऊंगा नहीं। तो हम अगर बदामालियों में लगे रहेंगे तो हुजूर के जन्नत में देर में जाने का सबब बनेंगे नहीं बनेंगे? हुजूर तो आखिरी वक्त जब रूह परवाज कर रही है तो उस वक्त भी उम्मत के लिए, और मैदान हशर में नंबिया कह रहे नफसी नफसी, और मेरा नबी कहता है उम्मती उम्मती।
क्या कहता है, उम्मती उम्मती, और उस नबी को हम इंतजार में लगाएं और खुद भी परेशान हो, नबी को भी परेशान करें, ये बात अच्छी नहीं लगती, ये बात अच्छी नहीं लगती। इसलिए गुजारिश ये है कि हम आमाल वो इख्तियार करें जिससे हमारा नबी भी खुश हो जाए और उस भी उसके भी देर में जाने का सबब ना बने बल्कि जल्दी जाने का सबब बने, बल्कि उनसे सिफारिश तो हम चाहते ही हैं लेकिन हम खुद सिफारिश करने वाले बन जाएं। अल्लाह हमें ये एजाज बख्श दे कि भलो चलो तुम अपने साथ को जन्नत में ले जाओ। है ना भाई, हाफिज 10 आदमी को ले जाएगा ना तो हम तो हाफिज से कहेंगे अरे बाबा हमारा भी ख्याल कर लेना, क्या ख्याल है? ये तो उस हाफिज से कहेंगे कि जो खुद मौजूद है हाफिज, और अगर हमारे अपने बच्चे हैं उनको अगर हाफिज बना देंगे तो यूं नहीं है कि हमारा वो ख्याल नहीं करे, हम खुद कफील हो जाएं ताकि उसके लिए किसी और को, बात समझे, किसी और का भी तो मौका मिले ना। या ये है कि चलो जी हमारा खानदान का एक हाफिज है बहुत है, हम 10 आदमी हैं हमें तो जन्नत मिले जाएगा, हम चलते रहें, नहीं, हर आदमी अगर अपने घर के आदमियों को हाफिज बनाएगा तो अगर हम नहीं बन सके कोताही हो गई तो घर का कोई फर्द, बेटा, भाई, पोता, नवासा, कोई भी मेहनत करके। और ये भी याद रखना, जिस आदमी के हाफिज आलिम बनाने में किसी ने कोई मेहनत की तो एक रिवायत आपको सुना के खत्म करता हूँ। एक रिवायत में पढ़ा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मैदान हशर में बुलाएंगे एक आदमी को और फरमाएंगे तो आलिम है, हालांकि अल्लाह को तो मालूम है हाफिज है, कहेगा नहीं, तेरे खानदान का कोई, कहते नहीं, तेरी किसी आलिम हाफिज से दोस्ती है, वो कहेगा नहीं, किसी आलिम हाफिज के साथ खाना खाया, वो कहेगा नहीं। अब बोलो कुछ रास्ता, ये सारे बहाने अल्लाह इस निस्बत की वजह से इसको देना चाहते हैं लेकिन यहाँ नहीं नहीं चल रहा है। फिर अल्लाह पूछेंगे अच्छा तेरे किसी दोस्त ने खाया हो जिसके साथ तूने खाया हो, तो वो कहेगा हाँ, अल्लाह फरमाएगा चलो इस वजह से तेरी बख्शिश जन्नत में जाओ। ये मामूली नहीं है, आज जिनको हम हकीर निगाहों से देखते हैं ये क्या इनके पास है, क्या इनकी आमदनी के जराए कितने हैं, कितना कमाते होंगे महीने में, कितना कमा लेते होंगे, इतना कमाते होंगे जितना हमारा नाश्ते का खर्चा भी नहीं होता, और लेकिन इसके बावजूद भी हमसे ज्यादा खुशहाल होते हैं, क्यों होते हैं, क्या वजह है, कभी सोचा? ये निस्बत की वजह से अल्लाह इतनी इज्जत दे रहे हैं, इस निस्बत की वजह से। अगर हम अपने घर के बच्चे कोई भी है, अब जब हमने बच्चे पर मेहनत की तो बच्चे पर मेहनत सिर्फ उस्ताद की नहीं होती, याद रखना कि बच्चा हाफिज बन गया उस्ताद की मेहनत से, नहीं नहीं नहीं, बच्चे पर उस्ताद की मेहनत तो है ही, माँ की मेहनत भी है, बाप की मेहनत भी है, दादा दादी की भी है, नाना नानी की भी है, अजीज रिश्तेदार की भी है, पड़ोसी की भी है, जानने वाले की भी है, उस आदमी की भी है कि जिसने सिर्फ इतना सुना, पूछा अरे क्या करते हो बच्चे, कहते मैं मदरसे में पढ़ता हूँ, मैं नूरानी कैदा पढ़ता हूँ, मैं अभी हिफ्स में लगा हूँ, तो क्या आप इस पे खुश होकर उससे प्यार करते हैं? कभी जेब से 10 रुपए निकाल के देते, ज्यादा रकम नहीं देता, 10-20 रुपए 100-150 रुपए निकाल के देगा, वो कहते नहीं नहीं भाई नहीं, वो कहते नहीं, ये कहते नहीं मेरी तरफ से ले दो, वो मोहब्बत से देता है, इसके ये 10-20 रुपए जो उसको मोहब्बत से मिले हैं कल क़यामत के दिन इसके लिए भी निजात का जरिया बनेगा। हम ये समझते मामूली है, अरे भाई नहीं, उमूमी तौर से जुमला कहा जाता है अगर बच्चा हाफिज आलिम बन गया तो खाएगा कहां से, अरे भाई वहीं से खाएगा जहां से हम खाते हैं, कोई और रास्ता उसके लिए नहीं आएगा, रास्ता खाने का उसका वही मुंह है, सिर्फ बात इतनी है हम मुशक्कत से खाते हैं वो आसानी से खाता है, फर्क इतना है। हम सारा दिन कमा के भी शाम को परेशान होके खाना खाते हैं यार, अरे खाना तो खा ले यार, परेशानी है, फला को देना है, फना से लेना है, परेशान किया हुआ है, और इससे पूछो तो आराम से खाना खा के, अरे ऐसे खराटे लेके सो रहा होते, होता है ऐसे, बस फर्क इतना है कहां से खाएगा, खाएगा वही मुंह से, बस इतना है कि हम मुशक्कत से खाएंगे वो आसानी से खाएगा। तो क्या ख्याल है, आसानी से खाना चाहते हैं जी, चाहते हैं आसानी की जिंदगी गुजारना चाहते हैं, आखरत में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात की निस्बत की वजह से और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब की वजह से जन्नत में जाने का रास्ता आसान, ताकि हम भी सिफारिश करने वाले बने, ये चाहते हैं, ये चाहते हैं, तो फिर इसका इरादा कर लो कि अपने घर के जिन बच्चों पर हमारा बस चलेगा, अपने घर के हैं, अगर अपने घर के नहीं है, अगर किसी के बच्चे नहीं है या लड़के नहीं है, तो अपने पड़ोसी रिश्तेदारों के बच्चों को हाफिज बनाने की
तरतीब बना लो, जितना हमारे बस में हो उसके साथ शफकत मोहब्बत और खर्च करने की आदत डाल लो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी बरकत से हमारी भी निजात फरमा देगा। करेंगे सब, अल्लाह मल की तौफीक अता फरमाए, दुआ फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद। يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العزيز الأكرم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع أمة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا واهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهد الإنس والجان جميعهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا الله ہمارے ہاتھ خالی ہیں، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے جو آپ کی دربار میں ہم پیش کر سکیں، لیکن آپ کی رحمت سے یہ امید رکھتے ہیں تو خالی ہاتھ واپس لوٹاتا نہیں ہے. یا اللہ ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹانا، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرما، یا اللہ اپنے دربار کا بھکاری بنا اور غیروں کے دروازوں سے حفاظت فرما. یا اللہ اپنے در کا محتاج رکھ اور کسی اور کے دروازے کا محتاج نہ رکھ. یا اللہ اپنے در پہ ہمیشہ حاضر ہونے کی، اپنے سامنے سر جھکانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علی اعمال کو اپنی زندگی میں لانے کی، پوری دنیا میں پھیلانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جتنے بھی لوگ حضور کی محنت میں کسی بھی اعتبار سے لگے ہوئے ہیں، یا اللہ ان سب کی مدد نصرت فرما، ان کی رکاوٹوں کو دور فرما. یا اللہ ان کے گھر بار عزت آبرو کی بھی حفاظت فرما، ان کی ضروریات کو اپنے غیبی خزانے سے پورا فرما. یا اللہ ان کے لیے رکاوٹ بننے والوں کو ہدایت نصیب فرما، اگر ان کے مقدر میں تو نے ہدایت نہیں لکھی تو یا اللہ ان کو چن چن کر تباہ و برباد فرما. یا اللہ ہمارے دینی مدارس، یا اللہ دینی مراکز، خانقاہیں، یا اللہ جتنے بھی دین کے کام کرنے والے لوگ ہیں ان سب کی حفاظت بھی فرما، ان کو ترقی بھی عطا فرما، ان کے مشوروں میں خیر عطا فرما، ان کے عمروں میں برکت عطا فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ جن خیروں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہے ان میں سے ہمیں حصہ نصیب فرما، جن شرور سے حضور نے پناہ مانگی ہے ان شرور سے ہمیں بھی پناہ عطا فرما. یا اللہ ہم میں سے جتنے بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. یا اللہ جنہوں نے کہا ہے ان کو بھی شفا دے. یا اللہ جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، یا اللہ ان کو بھی شفا عطا فرما. یا اللہ جو یہاں نہیں پہنچ سکے، ہم سے نہیں کہہ سکے اور کہنا بھی نہیں چاہ رہے، کہنا چاہتے تھے لیکن نہیں آ پائے، یا اللہ ان سب کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. یا اللہ یہ وبا کی صورت جو بنی ہوئی ہے، یا اللہ اس وبا کو انہی پر لوٹا دے جنہوں نے ان وبا کے انداز سے مسلمانوں کو پریشان کیا ہے. یا اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، ابھی تک بہت حفاظت ہو رہی ہے لیکن اللہ مزید بھی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے یہ مراکز بیت اللہ ہے، یا اللہ مسجد نبوی ہے، یا اللہ ان سب کی حفاظت بھی فرما، ان کو کھول دے اسی طرح جس طرح پہلے کھولے ہوئے تھے. یا اللہ ہر ایک کو وہاں آنے جانے کی اجتماعی طور سے صورتیں پیدا فرما اور ہمیں بھی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم میں سے جتنے مقروض ہیں ان کے قرضوں کے ادائیگی کی جائز صورتیں پیدا فرما. یا اللہ جن کی اولاد ہے ان کو نیک اور صالح عالم اور حافظ بنا. یا اللہ جن کی نہیں ہے ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما. یا اللہ جن کی ابھی تک رشتے نہیں ہوئے ان کے جوڑ کے رشتے عزت والے مقدر فرما، تاکہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک، دلوں کا چین اور سکون ہو. یا اللہ دنیا کی زندگی بھی سکون والی گزرے، آخرت میں یا اللہ تو راضی ہو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو. یا اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پہلے ایمان لانے والے، ساتھ رہنے والے صحابہ کی جماعت کی، یا اللہ ہمیں قدر کرنے کی، ان سے کما حق ہو محبت کرنے کی، ان کی اطاعت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. یا اللہ جو صحابہ کی جماعت کو بھونکتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، یا اللہ ان کو اگر تو نے ان کے مقدر میں ہدایت نہیں لکھی تو یا اللہ ان کو ذلیل اور رسوا کر. یا اللہ ان کو ذلیل اور رسوا کر. یا اللہ آپ دیکھ رہے ہیں صحابہ کی جماعت پر مختلف قسم کے بدبختوں نے جملے کہے،
कहे या अल्लाह हम कमजोर हैं, हम अपनी कमजोरी का एतराफ करते हैं, हम अपने एतबार से कुछ नहीं कर सकते, लेकिन या अल्लाह तेरी जात से मांग तो सकते हैं और तेरे पास हर एतबार से सारे असबाब भी मौजूद हैं और तू असबाब का मोहताज भी नहीं, बगैर असबाब के भी कर सकता है। या अल्लाह हम अपनी कमजोरी का एतराफ करते हुए तुझसे कहते हैं इन बदबख्तों से तू खुद ही निमट ले, या अल्लाह इन बदबख्तों से तू खुद ही निमट ले। या अल्लाह हमें मांगना नहीं आता, बगैर मांगे अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्कि मुहम्मदि व आलिहि व सहाबी अजमईन। या अल्लाह हमारा ये मदरसा इमदादुल उलूम आप सब हजरात के सामने है, या अल्लाह इसको भी तरक्की अता फरमा, या अल्लाह इसको भी तरक्की अता फरमा, मजीद तरक्की अता फरमा और इसकी भी जरूरियात को अपने गैबी खजाने से पूरा फरमा। या अल्लाह इसमें काम करने वालों को इखलास नसीब फरमा, या अल्लाह इसमें काम करने वालों को इखलास नसीब फरमा। या अल्लाह यहाँ से दीन के चश्मे जारी फरमा और जो भी निकले यहाँ से या अल्लाह दीन की मेहनत करने वाला हो। या अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क मुहम्मद व आलिहि व सहाबी अजमईन। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।